मतलब मैं एक बड़ा जंगल में घुस चुका हूँ और यहाँ ढेर सारे के चिड़िया और अ, ढेर सारे की ये जानवर देख चुका हूँ मैं कोशिश करूँगा दिखाने के लिए। अ, आगे थोड़ा जा करके देखते हैं कैसा होगा। यहाँ ये जो आप यहाँ दिखाई दे रहा है, यहाँ ढेर सारे चिड़िया था, बड़ा बड़ा वाला, बहुत बड़ा बड़ा वाला था। और अभी अभी एक उड़ के गया उस तरफ, आवाज़ कर रहे थे। जगह शानदार है वो, मतलब जंगल की जितना भी जानवर है यहाँ में मिलेगा आपको। शानदार है। मैं आई एम वेरी हैप्पी टू बी हियर एंड दिस इज जस्ट वंडरफुल टू सी animals just crossing the roads and then flying big birds over my head. Oh man, come on, beautiful. And I need to go more than an hour now from here again, but I stopped here to click some birds, but unfortunately they all flew. So let's see whether we get to see more is ahead of me. I hope to see them. So